सल का तरीका शर्य तौर पर पाक होने का तरीका अगर आदमी नापाक हो जाता है नहाने की हादत होती है उसका तरीका ये है कि सबसे पहले नियत कर ले पाक होने की नियत जबान से कहना ज़रूरी नहीं होता बस दिल में ये ख्याल हो कि मैं पाक होने के लिए गसल कर रहा हूँ उसके बाद अस्तंजा कर ले उसके बाद जिसम पर कहीं भी निजासत अगर लगी है उसको धो ले उसके बाद वजू कर ले जो हम नमाज के लिए वजू करते हैं ये कर ले वजू करने के बाद फिर तीन मरतबा अगर रोज़ा ना हो तो गरारे कर लें अगर गरारे वज़ू के साथ ही कर लिए कुल्ली की जगह गरारे कर लिए तो फिर गसल में दोबारा गरारे करने की ज़रूरत नहीं मस्तहब हैं कर लें तो अच्छा है ना करें तो ज़रूरत नहीं और रोज़े की हालत में गरारे ना करें सिर्फ़ खाली कुल्ली कर लें इसी तरह रोज़े की हालत में नाक में पानी ऊपर तक न ले जाएं बस हल्का सा पानी नाक में लगाएं ताकि पानी आगे हलक में न जाए तो अगर तो ये यानी बग़ैर रोज़े की हालत में गरारे कर लिए वज़ू के साथ ही और अच्छे तरीके से नाक में पानी डाल लिया तो फिर वज़ू करने के बाद नहाने से पहले गरारे करने की ज़रूरत नहीं और नाक में ज़्यादा मुबालगे के साथ पानी डालने की ज़रूरत नहीं डाल लेंगे तो मुस्त है सवाब मिलेगा तो सर पर पहले तीन कप पानी डाल ले, फिर उसके बाद दाएं पहले पर यानी दाएं कंधे पर बाज़ रिवायतों में आता है कि पहले दाएं कंधे पर पानी डाल दे, उसके बाद बाएं कंधे पर पानी डाल दे, उसके बाद सर पे पानी डाल दे, और बाद में आता है कि पहले सर पे पानी डाल दे, फिर अपने दाएं कंधे पर पानी डाल ले इस तरह से कि कंधे से लेकर नीचे तक पानी चला जाए और फिर बाएं कंधे पर पानी डालें अगर ऐसा नहीं भी करे मिसाल के तौर पर वैसे ही शावर के नीचे खड़ा हो गया तो भी वसल हो जाएगा लेकिन जिस तरह से मैं अर्ज कर रहा हूँ अगर इस तरह से करेंगे तो सवाब ज़्यादा है अब जहन में याद आता कि भी शावर में शावर में भी आदमी इस तरह से कर सकता है कि आदमी पहला दायां कंधा आगे कर दे नीचे तक पानी बह जाए फिर बायां कंधा आगे कर दे नीचे तक पानी बह जाए फिर सर के ऊपर पानी डाल और जब आदमी नहा रहा हो तो उस वक़्त कुछ पढ़ना नहीं चाहिए बाज़ लोग समझते हैं कि भाई पाक होने के लिए कलमा पढ़ना ज़रूरी है नहीं बरहा होने की हालत में ना तो कोई दुआ पढ़नी है ना बसमिल्ला पढ़नी है और ना ही कोई कलमा पढ़ना है कलमे की ज़रूरत नहीं ये जो चीज़ें बतलाई हैं इनको पूरा करना ज़रूरी नहाने के बाद हमें अंदाज़ा हुआ बाहर जब हम निकले कि भाई हमारे नाखून पर रोगन लगा हुआ था कोई कलर लगा हुआ था या कोई और ऐसी चीज़ लगी हुई थी आटा लगा हुआ था जिससे जो है वो पानी नहीं लगा तो अब पूरा गसल दोहराने की ज़रूरत नहीं सिर्फ उतनी जगह से वो चीज़ हटाकर कलर या आटा हटाकर उतनी चीज़ लें तो गुसल हो गया इसी तरह नहाने के बाद ख्याल हुआ कि भई हमने वजू भी नहीं किया था और कुल्ली करना भी भूल गए थे गरारा करना ये भूल गए थे या नाक में पानी डालना भूल गए थे नहा लिया तो अब पूरा गसल दोहराने की ज़रूरत नहीं ये चीज़ जो रह गई थी खाली इसको कर लें इसके कर लेने से गसल मुकम्मल हो जाएगा पूरी चीज़ें दोहराने की ज़रूरत नहीं इसी तरह अगर नहाने से पहले वजू नहीं किया और सीधा वसल ही कर लिया तो अब उसी वसल में हमारा वजू भी हो गया अलग से दोबारा वजू करने की ज़रूरत नहीं बस जो हम नहा उसमें वजू भी हो गया इसी वजू से नमाज भी पढ़ सकते हैं तिलावत भी सकते हैं, कर सकते हैं सारे आमाल कर सकते हैं अल्लाह ताली समझने की अमल करने की तौफीक अता अलहमदिल्लाबिनमत वसलम सैदी ए हमारी इस नमाज़ को जिंदगी भर की पहली तमाम नमाज़ों को दीगर तमाम आमाल सुल को अपनी बारगाह में अली दर्जे में ख़बूब फ़रमा कमी को ताहियों को मुआफ़ फरमा अल्लाह हमारे हर हर आमल में इख़लास पैदा फरमा अपनी रज़ा फरमा, बहकने भटकने गुमराह होने से हमारी हिफाजत फरमा अल्लाह हम सब का ख़ात्मा ईमान पर फरमा अल्लाह माह मुबारक की कदरदानी की तौफीक का ताफरमा या पाक हम सब को कदर की सदतें बरकतें रमतें नसीब फरमा अः इस इसमाह मुबारक में आपकी तरफ़ से बेशुमार इंसानों की मफ़रत के फ़ैसले होते हैं एल्ला उनमें हम सब को शामिल फ़रमा पूरी उम्मत मुसलम को शामिल फ़रमा अल्लाह तमाम बीमारों को सेहत व तंदरुस्ता फ़रमा कमर भाई हज़रत मौलाना रशीद अहमदर ख़ास साहब इद्री साहब और जितने भी लोग बीमार हैं जिनके नाम याद हैं जिनके नाम याद नहीं हैं या अल्लाह पाक सब को सेहत व तंदरुस्तीफ़रमा शफ़ का मिला दायमा नसीब फरमा अल्लाह हम सब की तमाम दुआओं को कबूल फरमा तमाम हाजात को पूरा फरमा तमाम मसाइल को हल फरमा तमाम परेशानियों से निजात ताफ़रमा सुबह नब्बिक रबिल्ज़तीम्मा यफ़ुन वसलासलीम वहमदिनबीआल बिरमति का अरहमल रहा